नमस्कार दोस्तों, मैं निकिता योगा ट्रेनर अपने चैनल फिटनेस विद निकिता में आपका स्वागत करती हूँ। अगर आप इस चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें। दोस्तों, योग में आंतरिक स्वच्छता पर बहुत ही ज़्यादा ध्यान दिया गया है, जिसका हठ योग में काफ़ी सारी क्रियाओं का वर्णन किया गया है, जिसे हम षटकर्म या षट क्रिया के नाम से जानते हैं। जिनमें से एक क्रिया है जल नीति क्रिया, जो कि हमारी नेजल को क्लीन रखने का काम करती है। आज हम जानेंगे जल नीति क्रिया को क्यों करना चाहिए, इसको करने से हमारे शरीर को कौन से लाभ प्राप्त होते हैं और इसको करते समय हमें कौन सी सावधानियों का ध्यान रखना चाहिए। इस क्रिया को करने से पहले सबसे पहले हम जानेंगे कि इस क्रिया को हमें क्यों करना है और इसको करने से हमारे शरीर को कौन से लाभ प्राप्त होते हैं। दोस्तों, जल नीति क्रिया का सबसे बड़ा काम है हमारी नेजल कैविटी को क्लीन रखना। जिन लोगों को कोल्ड, कफ, अस्थमा जैसी प्रॉब्लम या एलर्जी रहती है, इन प्रॉब्लम की वजह से उनकी नेजल कैविटी ब्लॉक हो जाती है, क्योंकि अंदर ही अंदर म्यूकस बनने लगता है, म्यूकस इकट्ठा होने लगता है, जिस वजह से वो अंदर ही अंदर सड़ने लगता है। प्लस हम बाहर से पॉल्यूटेड एयर को इनहेल करते हैं, जिसमें बहुत सारे जर्म्स, डस्ट, बैक्टीरिया होते हैं, जिस वजह से हमारी नेजल कैविटी ब्लॉक हो जाती है। क्योंकि हमारी जो ये डक्ट है ये हमारे ईयर और हमारे थ्रोट से कनेक्टेड है, तो लाजमी है कि हमारे ईयर इन्फेक्शन, थ्रोट इन्फेक्शन या टॉन्सिल्स होना, ये वाली सारी प्रॉब्लम्स हमें स्टार्ट हो जाती हैं। तो हमें इसे क्यों करना चाहिए? इसको करने से हमारी जो अपर बॉडी है, जो हमारा अपर रेस्पिरेटरी सिस्टम है, वो क्लीन होता है। अस्थमा जैसी प्रॉब्लम ठीक होती है, साइनस जैसी प्रॉब्लम ठीक होती है, माइग्रेन, क्योंकि नेजल कैविटी से हमारी जो नेजल है ये ब्लॉक हो जाती है और जो हमारा अपर पार्ट है उसका हमारा वो भारीपन होने लगता है और हेडेक बढ़ जाता है। इसको करने से हमारी जो नेजल कैविटी है वो क्लीन हो जाती है, हम इजीली सांस ले सकते हैं, जिस वजह से हमारा हेडेक ठीक होने लगता है, हमें बहुत ही लाइट फील होने लगता है। जल नीति का डेली अभ्यास करने से, डेली प्रैक्टिस करने से आपके चेहरे पर ग्लो आता है, क्योंकि इसको करने से हमारी जो नेजल कैविटी है वो क्लीन हो जाती है, जिससे हम अच्छे से प्राणायाम कर सकते हैं, मेडिटेशन कर सकते हैं और इनको करने से हमारे चेहरे पर ग्लो दिखने लगता है। तो जानेंगे इसको, जल नीति को करने के लिए हमें कौन सी चीज़ों की ज़रूरत है और इसको कैसे करना है। इस क्रिया को करने के लिए आपको 4 चीज़ों की ज़रूरत पड़ेगी। गर्म पानी, गर्म पानी से मतलब है गुनगुना पानी। गुनगुना पानी इतना हो कि आप इसमें उंगली डाल सकें। नमक, जो कि हम घर में यूज करते हैं। एक टॉवल या हैंकी, जिसकी आपको जरूरत बाद में पड़ेगी। और एक मेथी पॉट, जो कि आपको ऑनलाइन या मार्केट में इजीली अवेलेबल हो जाएगा। और एक मैंने स्पून ली है सॉल्ट को वाटर में मिक्स करने के लिए। पानी इतना हो कि 200 से 300 ml तक, हम उसमें 2 चुटकी नमक डालेंगे। और स्पून से हम इसको मिक्स कर देंगे। थर्टी सेकेंड्स के लिए रुक जाएंगे, जब तक सॉल्ट के जो क्रिस्टल है वो पानी में अच्छी तरह मिक्स हो जाएंगे। जब तक आप इस आसन को खड़े होकर भी कर सकते हैं। जिनके नी में बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम है या जो नीचे नहीं बैठ सकते, हाई ब्लड प्रेशर रहता हो, वो इस क्रिया को खड़े होकर भी कर सकते हैं। आप इस क्रिया को करने के लिए मलासन में बैठ जाएंगे। पंजे बाहर की तरफ, घुटने भी बाहर की तरफ, कमर एकदम सीधी, हाथ अंदर की तरफ। अब हम देखें क्रिस्टल अच्छी तरह से मिक्स हो गए हैं। अब हम इसको मेथी पॉट में डाल देंगे। एक टब लेंगे या आप एक बाउल का भी यूज कर सकते हैं पानी को निकालने के लिए। आप इसको सिंक, गार्डन या वॉश बेसिन में भी कर सकते हैं। आप पॉट को लेंगे, इसमें घबराने की कोई जरूरत नहीं है। ये क्रिया सबसे ही ज्यादा आसान क्रिया है। देखने में ये बहुत ज्यादा डिफिकल्ट लगती है, पर ऐसा नहीं है। हम इस पॉट को इस तरीके से पकड़ेंगे और एक राइट नॉस्ट्रिल से स्टार्ट करेंगे। आप किसी भी नॉस्ट्रिल से स्टार्ट कर सकते हैं। आप इसको नॉस्ट्रिल में ऐसे घुसाएंगे
तो पानी ऑटोमेटिक ही दूसरी नोस्ट्रिल से बाहर आ जाएगा। बात आती है सांस लेने की। आप सांस को मुंह खोल के लेंगे, मुंह अपना खोल के रखेंगे। मुंह के द्वारा ही आप सांस को अंदर लेंगे और बाहर छोड़ेंगे। टक कर लेंगे अच्छे से और गर्दन को थोड़ा सा टेढ़ा कर लेंगे ताकि पानी आसानी से बाहर आ सके। जिस नोस्ट्रिल से किया है उसी नोस्ट्रिल से आप एक ही नाक को बंद करके उस नोस्ट्रिल से सांस को बाहर छोड़ेंगे। अच्छे से क्लीन कर लेंगे। अब हम दूसरी साइड से करेंगे। दोनों नोस्ट्रिल से करने के बाद आप कपालभाति करेंगे। इस क्रिया को करने के बाद कम से कम 5 मिनट तक आपको कपालभाति की क्रिया करनी है, जिससे आपके जो नाक में पानी है वो अच्छी तरह से बाहर आ जाएगा और आपकी नाक क्लीन हो जाएगी। ध्यान रखिएगा इसको करते समय अगर बारिश का मौसम है या बहुत ज़्यादा ठंड है तो आप इस क्रिया को ना करें और आप इस क्रिया को हमेशा खाली पेट करें और सुबह ही करें। अगर आपको आज का सेशन अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें। आपकी कोई क्वेरी हो या आपका कोई सुझाव हो तो कमेंट बॉक्स के थ्रू हमें ज़रूर बताएं। मिलते हैं नेक्स्ट टॉपिक के साथ नेक्स्ट वीडियो में। थैंक यू।